यह एक बारिश भरा दिन था। आसमान से तेज बूंदें गिर रही थी और एक नन्ही सी चिड़िया दरख्त के नीचे कांप रही थी। इतने में एक छोटी सी नेक दिल लड़की वहां से गुजरी। उसने चिड़िया को देखा तो फौरन अपनी छतरी नीचे की। वो प्यार से चिड़िया को उठाकर अपने दुपट्टे में लपेट लाई ताकि वो बारिश से बच जाए। घर पहुंचकर उसने चिड़िया को खशक किया, दाना और पानी रखा। सुबह जब सूरज निकला, चिड़िया खुशी से चहचहाकर उड़ गई और लड़की के चेहरे पर एक मुस्कुराहट थी। अगर आपको भी लगता है कि नेकी छोटी नहीं होती, तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।